गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर फाइन एंड फिट एट योर होम. सो इन द लास्ट लेक्चर ऑफ आर डी शर्मा स्टैंडर्ड 8, वी हैव कंप्लीटेड एक्सरसाइज 1.2 क्वेश्चन नंबर 1. सम एग्जाम्पल डन इन योर इन वाइट बोर्ड एंड आई हैव गिव यू सम एग्जाम्पल इन योर होमवर्क. सो नाउ वी आर स्टार्टिंग विद द क्वेश्चन नंबर 2. नाउ वी आर वेरीफाई द एसोसिएटिविटी. Okay, now you know that what is the associativity. Associativity is like x plus y plus z is equal to x plus y plus z. है ना, ये तो हो सकता है. But if I take first two terms of addition, then sum of the these two terms add to the third term is equal to sum of the two last term and add into the first term, then answer will be same at the both side of equal to. So we can say that the associativity is verified. So here some example are given, like a x, y and a z value. We are substitute the value x, y, z in the left hand side and right hand side, and we let me check it verify or not. So starting with the first term here, in the bracket x plus y plus z is equal to, what is the x? The x is 1/2 plus y is equal to 2/3 plus minus 1/5. So now we know that we can use here LCM of 2 and 3 is 6, or we can get the cross multiplication for the short term. So the cross multiplication is 3 is multiplied with the 1 and 2 is the multiplied with 2, and denominator is multiplied to each other. It's a short method to get the addition or subtraction by cross multiplication. So आपको इस तरह से ना आए तो यू कैन यूज़ द एल सी एम ऑफ 2 एंड 3. सो वी कैन गेट, वी वॉन्ट टू डिनोमिनेटर एज अ 6. सो 3 वन ज़ा 3 अपॉन 6 प्लस 2 टू ज़ा 4 अपॉन 6. थ्री प्लस 4 7, 7 अपॉन 6. हियर प्लस माइनस माइनस 1/5. नाउ वी आर यूजिंग द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. 7 मल्टीप्लाई विथ 5 माइनस एज इट इज 6 मल्टीप्लाई विथ 1 इन द डिनोमिनेटर 6 मल्टीप्लाई विथ 5. इट्स अ सॉल्ट मेथड टू सोल्व द सब्सट्रैक्शन और एडिशन. अगर हमें दो ही टर्म दिए गए हो, बात समझना, अगर हमें दो ही टर्म दिए गए हो तो हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से भी डायरेक्टली एलसीएम निकाल सकते हैं. 35 माइनस 6 अपॉन 6, 5 इज 13. 35 माइनस 6 इट बिकम 29 अपॉन 30. ओके, नाउ लेट मी चेक द सेकंड कंडीशन. व्हाट? एक्स प्लस वाई प्लस जेड. X plus y plus z. So x is as it is 1/2 plus as it is, y is equal to 2/3 plus z is equal to minus 1/5. So 1/2 as it is, plus as it is. Now plus minus minus 2/3 minus 1/5. Now again get the cross multiplication. 5 multiply with the 2, 3 multiply with the 1, and 3 multiply with the 5. It's a short method to get the LCM. 2 multiply with 5, ये यहाँ पे multiply होगा, जो sign है वो as it is. 3 यहाँ पे multiply होगा, 1 multiply with 3. और ये दोनों एक साथ मल्टीप्लाई होगी डिनोमिनेटर में. इट्स कॉल्ड क्रॉस मल्टीप्लीकेशन टू गेट द एलसीएम फॉर शॉर्ट क्वेश्चन ऑफ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन.
So 1 by 2 as it is plus 5 2s are 10. 10 minus 3 upon 5 3s are 15. Now we get the 1 by 2 plus 10 minus 3, it becomes 7 upon 15. Now again we can take the cross multiplication. 15 multiply with the 1 plus as it is, 7 multiply with the 2 upon 2 multiply with the 15. So here 15 ones are 15 plus 14 upon 13. So 15 plus 14 is equal to 29 upon 13. Okay? So both will be same. Hence, proved or verify. Yahan pe verify hai to verified karte hai. Hence, verify. ठीक है, इस तरह से पूरा एग्जाम्पल हमें करना है. सेकंड वन, लेट फर्स्ट वन इज द एक्स प्लस वाई प्लस जेड. एक्स प्लस वाई प्लस जेड. सो हियर सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ एक्स वाई जेड फ्रॉम द क्वेश्चन. माइनस टू प्लस y is equal to 3 upon 5 plus z is equal to minus 4 upon 3. Here again cross multiplication at the bracket है ना. पहले हम bracket को solve करेंगे तो यार denominator में कुछ नहीं है तो 1 होगा. So here minus 2 multiply with 5, addition की sign as it is, 3 ones are 3 upon 5 ones are 5 plus minus 4 by 3. Again 5 2 ja minus 10, 5 2 ja minus 10 plus 3 upon 5. Here plus minus minus 4 upon 3. Now opposite sign, subtraction, bigger value minus smaller value, and sign will be consideration as the bigger value. So 10 minus 3 it becomes 7, and sign will be consideration as the bigger value. Bigger value is 10, so sign will be minus. So minus 7 upon 5 minus 4 upon 3. Now again we can take the cross multiplication to LCM. So 3 is multiplied with the 7 and 5 is multiplied with the 4, and both denominator multiply with each other. Minus 7 multiply with 3, minus 4 multiply with the 5. The denominator 5 multiply with the 3. 7 3s are 21 minus 5 4s are 20 minus upon 15. So same sign addition, 21 and 20, 41. Minus 41 upon 15 is our answer. Now check it. Now x plus y plus z. So here minus 2 as it is minus 2 as it is plus what is the value of y? 3 by 5 plus what is the value of z? Z is minus 4 upon 3. So now minus 2 as it is plus 3 by 5 plus minus minus 4 by 3. Okay, so minus 2 as it is, again cross multiplication, 3 3s are 9, sign as it is minus, 5 4s are 20, and the denominator 5 3s are 15. Minus 2 as it is plus, now again 9 is plus and 20 is minus, so opposite sign, we can take the subtraction. 20 minus 9, it become a 11, and sign will be consideration as the bigger value, minus 15. So plus minus minus, minus 2 minus 11 upon 15. So we can take the LCM as a 15. 15 2s are 13 minus 11 upon
15. सेम साइन एडिशन, 30 प्लस 11 41. वेरीफाइड. ओके सो यहाँ पे हमने कितने एग्जांपल्स किए, वी हैव कंप्लीटेड टू एग्जांपल्स. और इसके अलावा जो टू एग्जांपल है वो आपको होमवर्क में करना है, ठीक है. ये फर्स्ट वाला था, ये फोर्थ वाला था. सेकंड और थर्ड आपको होमवर्क में इसी तरह से कंप्लीट करके देना है, ठीक है. राइट डाउन इन योर बुक. नाउ क्वेश्चन नंबर 3 एंड क्वेश्चन नंबर 4 आर सेम. व्हाट इज द राइट द एडिटिव इनवर्स. आप आर डी शर्मा की बुक में से देख के पूरा क्वेश्चन लिखना. मैंने यहाँ पे शॉर्ट में ही लिखा है, राइट द एडिटिव इनवर्स. तो वी नो दैट व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स. एडिटिव इनवर्स इज ऑफ माइनस 2/70 इज व्हाट. यहाँ पे हमें सिर्फ साइन ऑपोजिट लेनी है 2/17. माइनस हो तो प्लस और प्लस हो तो माइनस. एडिटिव इनवर्स ऑफ 3/-11. एडिटिव इनवर्स का मतलब मालूम है ना, कि नंबर और उसके एडिटिव इनवर्स का हम एडिशन करें तो हमें आंसर के तौर पे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा. वेन एवर द एडिशन ऑफ नंबर एंड इट्स एडिटिव इनवर्स वी कैन गेट द जीरो ऑलवेज. Now here, see here, both are minus. So according to the property of the multiplication of sign or division of sign, minus minus plus, so it become 11/25. Because of both are minus and minus minus cut. Okay, so 11/25. So additive inverse of okay. Now question number 4 is same here like a question number 3. So यहाँ पे जो 1, 2, 3, 4 है ना इस question के, वो आपको homework में करना है, इसके जैसे ही है, ठीक है. Same to same ऐसा ही example है, इसीलिए आपको वो practice के लिए homework में करना है. मैं यहाँ 5th से करवाऊँगा कि additive inverse of 0 इज ऑलवेज जीरो, है ना. जीरो के साइन में कोई चेंज करो तो जीरो कोई साइन एक्सेप्ट करता नहीं है. जीरो नेवर एक्सेप्टिंग एनी साइन बिकॉज ऑफ जीरो इज द न्यूट्रल, नॉट अ पॉजिटिव इंटीजर और नॉट नेगेटिव इंटीजर. सो हियर एडिटिव इनवर्स ऑफ 1 इज माइनस 1, क्योंकि इन दोनों का एडिशन करोगे तो हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा. सेम ईयर एडिटिव इनवर्स ऑफ माइनस 1 इज 1, उसकी ऑपोजिट साइड वाला ही लिखना है. तो क्वेश्चन नंबर 3 में 4 एग्जांपल थे, वो मैं कंप्लीट किया. क्वेश्चन नंबर 4 में 1, 2, 4 होमवर्क में है. 5th, 6th, और 7th मैंने यहाँ पे करवाया, उसका इंस्ट्रक्शन है वो भी आप आरडी के बुक में से लिख लेना, ठीक है. सो नाउ क्वेश्चन नंबर 5 फ्रॉम आरडी शर्मा इज यूजिंग बाय सूटेबल प्रॉपर्टी सॉल्व इट. ओके, using the suitable property. Suitable property, it means associativity or commutativity
VT, इन दोनों का अप्लाई करके हमें एग्जांपल सॉल्व करने है। यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड मैंने दिया है, सेकंड और फोर्थ आपको होमवर्क में करना है, ठीक है। सो सी हियर, तो फर्स्ट वी अप्लाई द 1/2/5, 7/3। तो फर्स्ट वी अप्लाई द कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, हम उसको आगे पीछे करेंगे। किस तरह से आगे पीछे करेंगे, तो कि भाई 2/5 एज इट इज़ प्लस -4/5 प्लस 7/3 प्लस -1/3, इन दोनों को मैंने आगे पीछे किया। वेन एवर वी चेंज, इसको कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं ना, x प्लस वाई इज इक्वल टू वाई प्लस एक्स, इट्स कॉल्ड कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। सो नाउ वी आर यूजिंग द एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। व्हाट इज द एसोसिएटिव प्रॉपर्टी? 2/5 प्लस माइनस -4/5 प्लस 7/3 प्लस -1/3। Now we are using brackets. So here both denominator will be same, so we can use directly addition or subtraction. 2-4/5 plus 7-1/3. Here -2/5, opposite sign subtraction, 4-2, 2 sign will be bigger value, plus 7-1, 6/3. Again we can use the cross multiplication, -2 × 3 plus 5, 6 × 5, denominator mein 5 × 3, -6 + 6, 5 = 30 upon 5, 3 = 15. Now 30 - 6, it become 24/50. Yahan pe it's not standard form because they have the common factors like 8, 3 = 24 and 5, 3 = 15. 3, 3 cut. Then final answer is 8/5. Okay? Because we want to get the standard form of the rational number. Okay? Now next one, first of all we apply the commutative property. We are shifting 5 here and this term will be there. 2/5 plus 4/5. Now इसको हम लास्ट में चले जाते हैं, इसको आगे ले लेते हैं, प्लस 8/3 प्लस -2/3 प्लस -11/15, ठीक है ना। हम कोई भी टर्म को विथ साइन आगे पीछे कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। सो नाउ वी आर यूजिंग द एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। सेम डिनोमिनेटर मतलब लाइक फ्रैक्शन, वी कैन गेट द डिरेक्टली एडिशन। 2/4/5 प्लस 8 ± -2/3 प्लस -11/15। 4 + 2 = 6/5 प्लस 8 - 2 = 6/3। Now plus minus minus 11/15. Now यहाँ पे अब now we have three terms, so we can use the cross multiplication here. Okay? अगर इसमें भी करना है तो भी हम इन दो छोटे terms लेके भी कर सकते हैं। If we want to solve, then we can again use the associative property. इन दोनों पे लगा के again now we are using the cross multiplication. 3 is multiply here, so 6 × 3 = 18. प्लस प्लस 6 × 5 = 13 अपॉन 5 × 3 = 15 -11/15। 18 + 30 = 48 अपॉन 15
minus 11 upon 15. Now both denominator will be same, so we can take the directly subtraction. So here 37 upon 15 is our answer. So we are applying the first one is the commutative property here, then we are apply the associative property. Okay, we are again apply the associative property here. Okay, write down the both question, and other two question will be in your homework. जैसे क्वेश्चन नंबर 5 हमने सोल्व किया, उसी तरह से हमें क्वेश्चन नंबर 6 भी सोल्व करना है, ठीक है, रीअरेंज करके. तो फर्स्ट ऑफ वी आर रीअरेंजिंग बाय द डिनोमिनेटर. यहाँ पे तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज 11 अपॉन 12 एज इट इज़ रखेंगे, प्लस माइनस 17 अपॉन 3 एज इट इज़ लिखेंगे. यहाँ पे मैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अप्लाई करूँगा, 11 बाई 2 प्लस माइनस माइनस 25 अपॉन 2. 11 अपॉन 12 एज इट इज प्लस माइनस 17 अपॉन 3 एज इट इज प्लस 11 माइनस 25 अपॉन 2. 11 अपॉन 12 प्लस माइनस 70 अपॉन 3. हियर ऑपोजिट साइन वी कैन गेट द सब्ट्रैक्शन, 25 माइनस 11 इट बिकम अ 14. बट विच साइन? नेगेटिव साइन. So here we can take the LCM of 12, because of 3 4s are 12, 2 6s are 12. So LCM of 12, 11 upon 12 plus minus 70 multiply with 4, 3 4s are, so we can get the 12. Agar aapko is tarah se nahi karna hai, then we can again use the property of associativity. Okay, in dono mein associativity apply karke फिर हम उसको सॉल्व कर सकते हैं. पर अगला प्रीवियस एग्जांपल हमने इस तरह से सॉल्व किया था, इसलिए मैं आपको एक एलसीएम करके दिखाता हूँ. इलेवन अपॉन ट्वेल्व प्लस 17 फोर जा 68 पर प्लस माइनस माइनस. अगेन प्लस 84 बट प्लस माइनस माइनस अपॉन 12. नाउ ऑल द डिनोमिनेटर विल बी सेम, सो 11 प्लस माइनस माइनस 68 प्लस माइनस माइनस 84 अपॉन 12. सो नाउ वी गेट द एडिशन ऑफ द सेम साइन, 11 माइनस 152 अपॉन 12. नाउ 152 माइनस 11 इज इक्वल टू 141. अपॉन 12. अब यहां पे भी देखो, इट्स नॉट अ स्टैंडर्ड फॉर्म, बिकॉज ऑफ 141 I think divided by 3 and 12 also be divided by 3. Let me check it. 141 divided by 3, 3 4s are 12, 1 3 7s are 41. So here 47 multiply with 3 and 4 3s are 12, 3 3 cut. So standard form of the rational number is 47 upon 4. आपको यहाँ पे डिविजिबिलिटी टेस्ट अप्लाई करनी है. क्या करना है? वी आर अप्लाइंग द डिविजिबिलिटी टेस्ट. द सम ऑफ द ऑल डिजिट आर डिवाइजेबल बाय 3, देन इट्स ऑल नंबर इज डिवाइजेबल बाय 3. लेट चेक इट. 1 प्लस 4 5, 5 प्लस 1 6, एंड 6 इज डिवाइजेबल बाय 3, सो ऑल नंबर इज डिवाइजेबल बाय 3. सो डिविजिबिलिटी टेस्ट आपको कंप्लीटली आनी चाहिए. Now again rearrange the whole terms. So जिसके denominator सेम है उसको हम rearrange करेंगे. So 3 upon 5
प्लस 9 अपॉन 5 प्लस 7 अपॉन 3 प्लस माइनस 7 अपॉन 3 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। ओके, तो यहाँ पे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी अप्लाई कर देते हैं। 3 प्लस 9 अपॉन 5 प्लस 7 माइनस 7 अपॉन 3 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। 9 प्लस 3 12 अपॉन 5 प्लस 7 माइनस 7 0 अपॉन 3 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। अब 0 अपॉन 3 इज इक्वल टू 0। ओके, तो वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। 12 अपॉन 5 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। नाउ वी कैन गेट द एलसीएम ऑफ 15। सो 12 मल्टीप्लाई विथ 3 5 मल्टीप्लाई विथ 3 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। 12 थ्री ज़ा 36 अपॉन 15 प्लस माइनस 13 अपॉन 15। 36 प्लस माइनस माइनस 13 अपॉन 15। नाउ 6 माइनस 3 3 3 माइनस 1 2 23 अपॉन 50 इज आवर आंसर। और क्वेश्चन नंबर 6 में इसके अलावा जो सेकंड वाला, ये थर्ड वाला है ना, सेकंड फोर्थ एंड फिफ्थ इसी तरह के सिंपल एग्जांपल्स है बाय द यूजिंग प्रॉपर्टी, आपको होमवर्क में करना है। इसी के साथ एक्सरसाइज 1.2 कंप्लीट हियर। तो पूरी एक्सरसाइज अच्छे से लिख के सभी एग्जांपल जो न आते हो, जो आपसे नहीं हो रहे हैं, वो मुझे स्पेशली व्हाट्सएप में वो नंबर डाल के मुझे पूछना कि सर ये एग्जांपल मुझसे नहीं हो रहा, तो मैं आपको पर्सनली करवा दूंगा। अदरवाइज़ आप पूरी एक्सरसाइज 1.2 आपकी बुक में लिख के मुझे सेंड कर देना। ओके, थैंक यू।